हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल फ्लाई विद हैप्पीनेस पर। मैं हूं आपके साथ प्राची। आज मैं आपके लिए एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक यानी कि काढ़े की रेसिपी लेकर आई हूं। ये एक बहुत ही कारगर इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है और आपकी सेहत के लिए ये बेहद फायदेमंद होने वाला है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। साथ ही मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें।